हम दिखावे से भरी दुनिया में रहते हैं जहां लोग अंदर ही अंदर आपकी असफलता चाहते हैं, लेकिन सामने से ऐसे मुस्कुराते हैं जैसे वे आपसे बहुत प्यार करते हो। अगर मुझे अपना जीवन फिर से जीना पड़े तो मैं कुछ नहीं बदलूंगा, बस इतना कि मैं और समझदारी से देखूंगा। कई बार मेरी जरूरत से ज्यादा भलाई मेरे लिए मुश्किलें खड़ी कर देती है। बहुत अच्छा, बहुत सीधा, बहुत भरोसेमंद, लेकिन अब मैंने सीख लिया है जो मैंने नहीं तोड़ा उसे ठीक करना मेरी जिम्मेदारी नहीं है। पहले मुझे लोगों को खोने का डर था,